हे अमित हियर फ्रॉम अमित स्मार्ट यूट्यूब चैनल। यहाँ पे रिसेंटली जैसे कि आप जानते होंगे फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज सेल चल रहा था, तब आप लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ बाय किया है। मैंने भी एक चीज़ बाय की यहाँ पे, जैसे कि देख पाएंगे यहाँ पे फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज सेल चला था, तब मैंने एक मतलब ईयरफोन बाय किया था जो फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय रीच बेस वाइड माइक ऐसा कुछ इसका नाम है, हेडसेट ऐसा कुछ नाम है, ठीक है। तो ये 375 का है, काफ़ी पॉपुलर मतलब ये ईयरफोन है, ठीक है। तो मैंने सोचा मुझे भी एक चाहिए था, मैंने सोचा एक बेस वाला लेता हूँ। यहाँ पे लिखा गया रीच बेस, ठीक है। तो चलिए इस पैकेट को खोले, तो सिंपल सा पैकेज है, कोई मतलब ज़्यादा ये नहीं है, ठीक है। सिम पैकेज को खोलते हैं। यहाँ पे अगर मैं क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो इसको मैं यूज़ कर चुका हूँ, एक दिन ऑलरेडी यूज़ कर लिया, ठीक है। और एक दिन में मुझे यहाँ पे मतलब सबसे बड़ी कमी इसमें ये है कि यहाँ पे लिखा गया है रीच बेस, लेकिन यहाँ पे बेस की अगर मैं सच्ची फीलिंग की बात करूँ तो यहाँ पे रीच बेस की तो बात की बात है, पे कुछ बेस खास नहीं है। यहाँ पे बेस की मैं मतलब सिंपल यहाँ पे बेस है ही नहीं। मैं आसान भाषा में अगर कहूँ तो बेस इसमें है ही नहीं, ठीक है। हाँ, यहाँ पे आवाज़ बहुत ज़्यादा है, ठीक है, मैं मानता हूँ, लेकिन यहाँ पे क्वालिटी मतलब एक नंबर की क्वालिटी मिलती है। क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है, ठीक है। 275 में ये क्वालिटी कोई मेरे हिसाब से देता तो देता है, लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर मैं बात करूँ मेटल की, तो अभी जो मतलब ईयर मतलब बाड से मतलब काफ़ी अच्छे से फिट होता है, यहाँ पे मेटल के बना हुआ है, ठीक है। और मतलब काफ़ी अच्छी फीलिंग देता है। और यहाँ पे अगर मैं वायर की बात करूँ तो वायर भी मतलब लाइलन टाइप का वायर यूज़ किया गया है, मतलब कोई मतलब ये नहीं है, ठीक है। तो इसमें जल्दी से मतलब ये टूटेगा नहीं। हमेशा क्या होता है कि एक ख़राब हो जाता है टूटने से, मतलब झटका लगने से जल्दी ख़राब हो जाता है, लेकिन ये ख़राब नहीं होगा और आसानी से चलेगा कुछ दिनों मतलब मेरे हिसाब से अगर ठीक से आप यूज़ करेंगे तो 8 से 1 साल तक चली जाएगा मेरे हिसाब से। तो चलिए यहाँ पे छोड़ दे इस बात को, यहाँ पे देखते हैं बॉक्स क्या है। बॉक्स में सिंपली यहाँ पे देखिए एक ईयरफोन दिया गया है, ठीक है। और ईयरफोन के नीचे है ईयरबड्स, ठीक है, मीडियम स्मॉल एंड लार्ज साइज़ का। और यहाँ पे फ्लिपकार्ट की तरफ से एक थैंक यू की ये दिया गया है, और कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। अगर इसका मैं रिव्यू बात करूँ तो मैं सजेस्ट करूँगा आपको, अगर रीच बेस जी हाँ रीच बेस की अगर मतलब आपको बेस पसंद है, मतलब बेस ज़्यादा चाहिए, तो आप ये हेडफोन्स ना खरीदें तो मेरे हिसाब से बढ़िया रहेगा, ठीक है। ऐसे तो आप ख़रीद के ट्राई भी कर सकते हैं कि मतलब 10 डेज़ रिप्लेसमेंट पॉलिसी है, आपको रिप्लेस किया जाएगा, पैसा भी आपको मिल जाएगा मेरे हिसाब से। लेकिन अगर आपको बेस चाहिए तो मैं सच्ची दिल से अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पे बेस है नहीं, ठीक है। अगर आपको बेस चाहिए तो आप बेस के लिए ये ना खरीदें तो मेरे हिसाब से बेटर रहेगा। और वायर क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक है, मतलब क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, लेकिन यहाँ पे बेस है नहीं, ठीक है। बेस के लिए आप दूसरा ऑप्शन चूज़ कीजिए, ठीक है। तो थैंक यू, हैव ए नाइस डे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। बने रहे ऐसे कुछ वीडियो देखने के लिए सब।